بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حضرات اساتذہ کرام مربیان اصلاح جمعیت الاصلاح اور عزیز طلبہ اور خاص طور سے صحافت کے ذمہ داران جنہوں نے اپنی کوششوں سے اور اپنے مربیان سے مشورے سے ایک بہتر چارٹ تیار کیا ہے جس کو دیوار پہ آویزہ کیا گیا ہے اور مختلف مضامین کا وہ منبع اور سرچشمہ بن گیا ہے جس سے آپ کی قدر و قیمت کا آپ کی حیثیت کا آپ کے مقام کا آپ کی سعی و کوشش پہم کا آپ کی دلچسپی رغبت و شوق کا اندازہ ہوتا ہے تقریباً ہر مدارس میں ابتدائی سال کے اندر مختلف سرگرمیاں ہوتی ہیں اور اب یہ بھی ہونے لگا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ بہت سی چیزوں میں دارالعلوم ندوۃ العلماء کو اولیت حاصل ہے اس میں یہ شعبے کے تعلق سے فکر مندیاں اس ادارے کے تعلق سے اولیت کا محور ہے جس طرح آپ کا یہ جمعیت الاصلاح ہے بڑے بڑے اداروں میں اس کا کوئی تصور نہیں تھا لیکن ہمارے بزرگوں نے ہمارے بڑوں نے ہمارے اسلاف نے اس بات کو محسوس کیا کہ ہمارے طلبا جو کچھ پڑھتے ہیں سنتے ہیں سمجھتے ہیں ان کو اس کے اظہار کا موقع دیا جانا چاہیے لہذا زبان و قلم کی مشادگی کے لیے جمعیت الاصلاح کا قیام عمل میں آیا اس کی افادیت نافعیت و صلاحیت کو دیکھتے ہوئے الحمدللہ دیگر اداروں نے بھی اس کو اپنایا اور یہ کارواں آگے بڑھتا ہوا پورے بر صغیر کے اندر جاری و ساری ہو گیا آج الحمدللہ آپ نے صحافت کا آغاز کیا ہے اس کا افتتاح ہوا ہے میں نے ان تمام پرچوں کو دیکھا ہے اور ان کے مضامین عناوین کے ساتھ ایک نظر اس پہ ڈالی ہے اس سے آپ کے حسن تصور اور حسن تخیل اور قلم کو صحیح استعمال کرنے سلیقے کے ساتھ اس کا اندازہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مزید حوصلہ عطا فرمائے اور آپ لکھیں قلم کی بڑی اہمیت اور صحافت جو ہے سچائی کا پرتیک ہے سچائی کا مظہر ہے آپ دیکھیے صحیفہ اس کتاب کو کہتے ہیں یا اس تحریر کو کہتے ہیں جو سچائی سچائی کا مظہر ہے مصحف قرآن پاک کو کہتے ہیں جو پاک بھی ہے اور سچا بھی ہے واقعی کلام الہی ہے تو صحف ابراہیم و موسیٰ یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا انتخاب حضرت عبداللہ ابن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا اور اس سے ایک مجموعہ تیار کیا تو اس کا نام الصحیفۃ الصادقہ رکھا تو صحیفہ سچائی کا مظہر ہے صحافت سچائی کا عنوان ہے لہذا سچائی کے لیے
हमारा ज़हन भी सच्चा होना चाहिए, हमारी फ़िक्र भी सच्ची होनी चाहिए, हमारा तख़य्युल, हमारा शऊर, हमारा विजदान, हमारा इल्म सब सच्चाई का मज़हर हो, तो कलम से जो रशात किरदार पे ज़ाहिर होंगे, जिनसे ज़िंदगी का कारवां आगे बढ़ता हुआ ज़िंदगी पाने के हौसले के साथ समाजी ज़िंदगी को तरोताज़ा रखने के लिए और इंसानी ज़हन को शेफ्तगी के साथ रग़बत व शौक़ दिलाने के लिए लाजिम व ज़रूरी है। ये उसी वक्त होगा जब हमारी फ़िक्र के अंदर, हमारे शऊर के अंदर सच्चाई के अनासिर मौजूद हों। कलम के ताल्लुक से आप गौर करें तो कुरान पाक के अंदर 3 दफ़ा कलम का तज़किरा आया है। पहली दफ़ा जो तज़किरा है वो पहली वही के अंदर उसका ज़िक्र मौजूद है। इंसान को अल्लाह ने कलम के ज़रिए इल्म अता फ़रमाया है, जो वो नहीं जानता था उसको जानने के लिए वास्ता क्या है, कलम है, और वास्ते की बड़ी अहमियत है, बड़ी कदर व कीमत है। देखिए, बारिश होती है, बारिश के बग़ैर किसी किस्म की रोईदगी नहीं हो सकती है, शादाबी नहीं आ सकती है। हमारी ज़िंदगी के लिए पानी, 70% पानी हमारे जिस्म में है। इसी तरह जितनी मखलूक़ात है सबको पानी की ज़रूरत है। अल्लाह तबारक व तआला ने उस पानी के लिए अब्र को वास्ता बनाया है। पानी तो आसमान से आता है, वंजलना मिन समाए मान तहूरा, आसमान से पानी आता है, ज़खीरा उसका ऊपर है, लेकिन जब वो पानी आता है तो ये बदलियाँ उसको रोक लेती हैं, बदलियाँ उसको रोकती हैं और एकदम उसको नहीं छोड़ती हैं, बल्कि उसको छलने की तरह से आसान बूंदों के साथ कतरात को ज़मीन तक पहुँचाती हैं, ताकि हमारी खेती बर्बाद ना हो, हमारे घर बर्बाद ना हो, हमारी सड़कें बर्बाद ना हो, और जहाँ ये बदलियाँ हट जाती हैं तो सारा पानी यकजाई तौर पे एकदम आता है, तो कहीं सड़कें बह जाती हैं, कहीं शहर बह जाता है, कहीं जंगल बह जाते हैं। आज इसका मज़हर आप हिमाचल प्रदेश में देख सकते हैं। तो ये बदलियाँ हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कितना बड़ा इनाम है। इसीलिए अंतुम अनज़लतुमूह मिनल मुज़्न अम नहनुल मुनज़िलून, अल्लाह ने कहा तुमने मुज़्न को नहीं देखा, मुज़्न जो चमकता हुआ सफ़ेद बदली है, अब्र है, उसको मुज़्न कहते हैं, जो पानी से भरा हुआ हो, जो पानी से भरा हुआ उसको मुज़्न कहते हैं, वरना वो सहाब है। अंतुम अनज़लतुमूह मिनल मुज़्न अम नहनुल मुनज़िलून, या हम नाजिल करने वाले हैं। तो पानी तो आसमान से चला और वो अब्र तक आया, अब्र ने उसको ले लिया और उसके बाद ज़रूरत के मुताबिक उस अब्र ने जहाँ जहाँ हुक्म हुआ उसको पहुँचाया। तो यह कारगो का फरीदा अंजाम ये बदलियाँ देती हैं। हुक्म हुआ मैदानी इलाके में तो वहाँ पहुँचा देती हैं, हुक्म हुआ पहाड़ी इलाक़ों में तो वहाँ पहुँचती हैं और पहाड़ों की चोटियों पर जाकर बरसती हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इस वास्ते को हमारे लिए रखा गया है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बार बार तज़किरा फरमाया है, बल्कि 26 आयतों के अंदर इसका तज़किरा मौजूद है कुरान पाक के अंदर। तो वास्ते की बड़ी कदर व कीमत है। तो कलम भी क्या है, इल्म का वास्ता है। अल्लामा बिल कलम, बल्कि कलम के अंदर अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है कि वो धारे को और रुख को मोड़ देता है। आपने पढ़ा है, तफसीर आप पढ़ते हैं, हज़रत मरियम की किफ़ालत का मसला पेश आया और बैतुल मक़दिस में उनके वालिद बड़े शेख थे, उनका इंतकाल हो गया था। हज़रत ज़करिया वहाँ के बड़े थे और वो उनके खालू थे।
वालदा ने पहले ही नज़र मान रखी थी, रब्बे इन्नी नज़र तो लगा माफ़ी बतनी मुहर्ररन फतकब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम, परवरदिगार मेरे नज़र मान ली है, मेरे बतन में जो भी है बेटा हो या बेटी हो वो आज़ाद है। मुहर्रर कहते थे जो दीन की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया जाए, घर से उसका कोई ताल्लुक ना हो, उसको मुहर्रर कहते हैं। तो आप कबूल फरमा लीजिए, आप मेरी बात को सुनने वाले भी हैं और मेरे इखलास से वाकिफ भी हैं, जानने वाले भी हैं। तो हज़रत मरियम को पेश किया गया, आप किफ़ालत कौन करें? हर फर्द ये चाह रहा था कि उनकी किफ़ालत उसके ज़िम्मे आ जाए। क्या तय हुआ? तय ये हुआ कि पानी के बहाव पे हर शेख अपने कलम को डाले, जिसका कलम पानी के रुख के ख़िलाफ़ बहे वो किफ़ालत करेगा। यानी धारा तो यूँ बह रहा है लेकिन कलम उसका यूँ बहे, तो सारे मशायख के कलम पानी के धारे के साथ बह गए लेकिन हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का कलम पानी के ख़िलाफ़ बहा। लहदा उनके हिस्से में हज़रत मरियम की किफ़ालत आई, तो ये इस बात की तरफ गम्माद है कि कलम के अंदर अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है कि वो ज़हन को, दिमाग को, फ़िक्र को, नफ्सियात को मोड़ने पर क़ादिर है। तो कलम की बड़ी ताकत। हज़रत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम सहाफ़ियों को जमा किया और अब्बासिया हाल में तकरीर हुई आपकी, तो आपने एक फ़ारसी का शेर है जिसमें एक रक्कासा के ताल्लुक़ से शायर ने कहा है कि ज़ेर क़दमत हज़ार जानस्त, तेरे कतेरी तेरे कदम के नीचे हज़ार जाने हैं। हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं थोड़ी सी तब्दीली के साथ आप हजरात के सामने ये शेर पेश कर रहा हूँ कि ज़ेर क़लमत हज़ार जानस्त, ज़ेर क़लमत हज़ार जानस्त, आपके कलम के नीचे हज़ार जाने हैं। और यकीनन आज सहाफ़त जो है, जो जमहूरियत का पांचवा रुकन है, जिस पे जमहूरियत की बिसात खड़ी होती है, बुनियाद बनती है, उसका पांचवा रुकन जो है वो मीडिया है, सहाफ़त है। इस सहाफ़त से खैर का भी काम लिया जाता है और शर की तरफ भी इसको फेर दिया जाता है। आज इस दौर में भी जहाँ इस सहाफ़त को शर और बुराई की तरफ, कत्ल गारतगरी की तरफ, बर्बरियत अनानियत की तरफ, इंतशार और अनारकी की तरफ ले जाने का ज़रिया बनाया गया है, वहीं बहुत से ऐसे सहाफ़ी हैं जो सच्चाई पर कायम होते हुए हकायक को पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। हमें खुशी है कि इस दौर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दारुल उलूम नदवतुल उलमा के फ़ज़ला, जिन्होंने सहाफ़त यहाँ पढ़ी और उससे फ़ायदा उठाया, आज वो कई अखबारात से जुड़े हुए हैं और उनकी रिपोर्टें आती हैं और हकायक के साथ वो रिपोर्टिंग करते हैं। इसी तरह से बाज़ चैनल भी हैं और बड़े मुनज़्ज़म हैं, जैसे आपके बेंगलोर के अंदर अजीज़ अंसारी, या क्या नाम उनका है, अंसार अजीज़, हाँ अंसार अजीज़, उनका क्या चैनल है, हाँ सीधी बात, अंसार अजीज़ का सीधी बात, मैं ख़ुद वहाँ गया हूँ और इंटरव्यू भी हमसे उन्होंने लिया था, बहुत मुनज़्ज़म माशाअल्लाह है और उसमें वो सारी चीज़ों का इस्तिख़्सा करते हैं और सही रिपोर्टिंग करने की कोशिश करते हैं। ऐसे ही जलगांव के हैं, उन्होंने भी एक चैनल कायम किया, वो भी नदवी हैं, हम सबके शागिर्द हैं और माशाअल्लाह वो भी काम कर रहे हैं। लिहाजा उनके ज़रिए बहुत से हकायक का इल्म होता है, तो आप ने इसमें कदम रखा है, तो आप भी इस हकीक़त को सामने रखते हुए और ज़रूरत है इस बात की आगे बढ़ेंगे
تو انشاءاللہ لوگوں تک صحیح باتیں دینی ہو، فکری ہو، علمی ہو، اضافی طور پر اور بھی چیزیں شامل کرتے ہوئے آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچانے پر قادر ہوں گے۔ صحافت یا میڈیا کی صورتحال یہ ہے کہ آج واٹس ایپ کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، ٹویٹر کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے، پرنٹ میڈیا کے ذریعے یا الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ذہن اور دماغ کو متاثر کرنے یا مسموم کرنے یا حقائق سے ان کو موڑنے کے لیے اس کا استعمال ہوتا ہے۔ لہذا اس سب کو ہمیں سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اپنے ارادے کے ساتھ اپنے تمام تر چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس بات کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ دیکھیے سن تیرہ چودہ عیسوی کے اندر یعنی 2013-2014 کے درمیان ایک جعلی خبر کی بنیاد پر مظفر نگر میں جو فساد ہوا، جو اس دور کا بڑا خونریز فساد تھا، وہ صرف جعلی واٹس ایپ پر خبر کے ذریعے ہو۔ یہاں تک کہ سن 14 میں جب یہاں الیکشن ہوا، الیکشن کچھ ایسے جو خالی سیٹیں تھیں اس پر الیکشن ہوا، تو اس میں اس میڈیا کا اتنا اثر تھا کہ 600 فسادات ہوئے، ایک دو نہیں 600 فسادات ہوئے۔ آج اس کو غلط طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے۔ آج نوح کے اندر جو کچھ ہوا، میوات کے اندر جو کچھ ہوا، بٹو بجرنگی نے جو کردار ادا کیا یا مانو محسرا جو کردار ادا کیا، وہ بیٹھے ہوئے کہاں اس کا پتہ بھی نہیں چل رہا حکومتوں کے کہاں ہیں، لیکن اس واٹس ایپ کے ذریعے آج اس نے پورے میوات کے اندر آگ لگا دی اور لوگوں کو متوجہ کر دیا اور اتنا بڑا فساد ظہور پذیر ہوا۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سماجی زندگی کے اندر صحافت کا کتنا اثر ہے، کتنا اثر ہے۔ لہذا آپ اچھے قلمکار بنیں، لکھنے والے بنیں، اور سچائی کے ساتھ حقائق کو پیش کرنے کا جذبہ رکھیں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے جہاں بھی ہوں گے۔ ضرورت ہے، لہذا توجہ کے ساتھ، فکر کے ساتھ اس کو آگے بڑھائیں، اور اپنے اساتذہ سے، مربیان سے اس سلسلے میں آپ جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ ہماری آپ سب کے لیے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خیر پر آگے بڑھائے اور شرور و فتنوں سے آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔